वेलकम टू अवर चैनल शारदा कुमार। तो आज हम आए हैं रेलवे रेस्टोरेंट। तो आपको फूड दिखाएंगे, धमाल करेंगे। आप एक दिन होता है हमें बिठा के खाना खिलाते हैं, लंच करते हैं। आ जाइए। हाय गाइस, तो हमारा तैयारी करो, घर से मिलो मॉल के अंदर है रेलवे रेस्टोरेंट। गाइस ये मॉल के अंदर है और ये बहुत सुंदर बना रखा है। ये देखो, और आपकी जैसी गाड़ियाँ मेरी जैसी ये है टिकट काउंटर। गाइस हमारा बोर्डिंग पास रेडी हो रहा है। ये देखो रेडी हो गया हमारा बोर्डिंग पास। और तो चलते हैं। गाइस एंट्री टिकट 200 पर पर्सन है, जो हमारे फूड बिल में लेस हो जाता है। देखो बैलून्स लगे हैं और कितना मस्त है गाइस। और ये देखो गाइस, ये ना रियल एरोप्लेन है, उसको एक्सपेंड करके होटल में बना दिया है, तो आप देख सकते हैं। हाय करो गाइस। हेलो गाइस।